and we have minus 2 plus how much? 10 volt. And your VTH is this. VTH is this. So again we have downward direction. Now this is your circuit. So 6, 5 are 30 and your resistance is 5 ohm. So we have to find this VTH. This of VTH. So I think this is interesting question. क्योंकि VTH ऐसा पहली बार बना है. सो VTH को सॉल्व करने का तरीका देखते हैं. सबसे पहले आप इस VTH को भूल जाइए और पूरे सर्किट में करंट निकाल लीजिए. क्लियर? सो आई एम गिविंग यू द डायरेक्शन ऑफ करंट लाइक दैट. क्लियर है? सो फर्स्ट हम करंट की वैल्यू फाइंड करते हैं और करंट की वैल्यू फाइंड करने के बाद हम VTH की तरह सोचेंगे. सो 20 माइनस 3i माइनस 2i प्लस 10 प्लस 30 माइनस 5i इक्वल्स टू 0. ठीक है यहां तक? सो इट इज 50 60. सो इट इज 60 देन 5 प्लस सो इट इज 10i. सो i इज 6 एम्पियर. ठीक है यहां तक? तो i जो आ गया हमारा 6 एम्पियर आ गया. अब मैं VTH निकालने की तरफ बढ़ता हूं. तो जरा VTH निकालते समय थोड़ी सावधानी बरतिएगा. करंट इधर से इधर चल रही, तो दिस इज प्लस दिस इज माइनस. ठीक है? और मैं KVL जो है मैं इस लूप में लगाऊंगा. ये ध्यान रखिए, फॉर द VTH आई एम राइटिंग द KVL लाइक दैट, दिस वे. एग्री? सो अप्लाइंग द KVL इन दिस वे. सो आई एम राइटिंग प्लस VTH माइनस 2 इंटू 6 बिकॉज रेजिस्टेंस इज 2 एंड करंट इज 6 प्लस 10 प्लस 10 एंड दिस इज द क्लोज पाथ इक्वल्स टू 0. So VTH equals to 12 and this is 10, so 2 volt. Agree? So our first answer is VTH. So VTH is what? 2 volt. Agree? Now next part is what? Finding what thing? Yeah, finding RTH. So let's start for the RTH. So this is about the VTH. Yeah. If you solve for the RTH, then we will draw the diagram. So if you know when we are finding RTH, this short and open. So draw the diagram. Short 20 volt, then 3 ohm, then we have also 2 ohm short, and then we have 5 ohm. This is your diagram and this is your open circuit. So open circuit से कोई मतलब होगा ही नहीं. And यहां पर मुझे बताना है इस बार जो RTH होगा क्या होगा. So let's draw it correct. So this is your RTH point. Okay. So again interesting case with respect to RTH. So अगर मैं solve करता हूं, तो अगर हम solve करें तो open wire को हम remove कर देते हैं first. Now, if you see carefully, then this 3 and 5 are in series. So, अगर मैं डायग्राम को फिर से redraw करूं, देखिएगा यहाँ पे ये जो 2 है वो ऐसे ही रहेगा और ये रहा है हमारा RTH पॉइंट और ये 3 और जो 5 है वो सीरीज में है. जब ये सीरीज में है तो ये 8 हो गया. ठीक है? Now, if you see the diagram carefully, if you tilt the diagram like that, then this is 2, then it is and it is 8. So it is your RTH. ठीक है यहाँ तक? So अब अगर RTH देखें, जो RTH है वो parallel combination में पड़ा हुआ है. So RTH plus 2 into 8 divided by 10. So 16 and it is 1.6 ohm. Hopefully ये बात समझ में आ रही होगी. Now what is that? We have to also find the maximum power delivered to the R. Now third step क्या होगा हमारा? Third step की अगर मैं बात करूँ तो for MPT, R that is equals to RL that is equals to RTH, so it is 1.6 ohm. Now, next part is what? So next part is हमारा है maximum power की value find करना. So देखते हैं क्या आती है. So we will have our first answer, second answer क्या था हमारा? RTH जो आया था 1.6 ohm. Now,
Now last part is PL max. PL max equals to VTH square upon 4 RL. How much is VTH? 2, that is 2 into 2. 4 and RL is how much? 1.6. So 1.6, 2 से 2 cancel. So it is 1 upon 1.6. ऊपर देखते हैं तो ये हो गया 5/8 वाट आंसर. सो दिस इज अबाउट द मैक्सिमम पावर थ्योरम. और अब नए क्वेश्चन और देखते हैं कि नए क्वेश्चन में और क्या क्या हो सकता है. नाउ स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट न्यूमेरिकल. सो वी हैव नेक्स्ट न्यूमेरिकल फॉर द मैक्सिमम पावर थ्योरम इन द नेटवर्क शोन इन फिगर. इन द नेटवर्क शोन इन फिगर द वैल्यू ऑफ आर एल सच दैट such that maximum possible power will be transferred. RL is. Now options are, let's see the options. Options are 5.76, B option is 6.0, C option is 10.10 ohm, and the D option is 15.0 ohm. Now so we will first draw the diagram. This is IS. And we have 10 ohm. Then we have 6 ohm. And this point is A. And this is your RL. And this is your 5 ohm. And next we have 4 ohm resistance. ठीक है यहां तक. So बढ़ते हैं अपने problem की तरफ. Now in the network shown in figure, the value of RL is such that the maximum possible power will be transferred to the RL. So इस question में भी एक ही काम करना है हमें. You have to find RL equals to RTH. So RL equals to RTH निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा देखते हैं. So solution. Now if you remember, for RTH your current source should be open circuit. Agree? So current source should be open circuit and RL जो load terminal है इसको open कर ले हम लोग. So let's draw the diagram. This is your open current source. Then we have 10. And again we have 10 and 6, then we have 5, then we have 4, and this is your open part. Here we have to find the RTH. Agree? So if you remember, while calculating RTH, your short circuit should be remembered and open wire should be removed. So open wire is removed. Open wire are removed. Okay, so if you see the diagram like that, then if you see, this is your RTH, this is your RTH, and on the right hand side we have 15 ohm, this is 15 ohm, and on the left hand side we have a 10 ohm because these are in series. Both are in series and this RN also series. ठीक है यहां तक. So आगे अगर हम बात करें अपनी, यह है 15 ohm, 15 ohm लिखा हुआ है.
सो अगर मैं बात करूं आरटीएच की, तो आरटीएच की अगर बात कर रहा हूं मैं, सो आरटीएच इक्वल्स टू व्हाट, 10 इंटू 15 डिवाइड बाई 25. सो अगर हम इसको कैंसिल आउट कर लें, 5 एंड इट इज 3, सो वी हैव 6 ओम. सो योर आरटीएच इज इक्वल्स टू 6 ओम. सो इज देयर एनी ऑप्शन? यस. नाउ अब हमने लिखना क्या है हम लोग, अंडर एमपीटी, अंडर एमपीटी योर आरएल एंड आरएल इज इन योर क्वेश्चन इज आर, सॉरी आरएल ही है यहां पर, इक्वल्स टू आरटीएच, और आरटीएच की वैल्यू कितनी आई है 6 ओम. सो वी विल हैव द 6 ओम ऑप्शन, दैट इज इन बी ऑप्शन. ठीक है यहां तक? तो हमने ये भी क्वेश्चन सॉल्व कर लिया. नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं. लेट्स सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. So let's see the next question related to the maximum power. So our next question is, in the circuit shown in figure, in the circuit shown in a figure, in the circuit shown in figure, the maximum power transferred to the resistor R is, and this is the Fleming lines in what? So आपका जो सर्किट डायग्राम है वो है 5 वोल्ट, दिस इज 5, देन 5 ओम, नेक्स्ट R ओम, and next we have a voltage source of 6 volt, then the resistance of 5 ohm, and again we have 2 ampere current source. ठीक है यहां तक? और एक चीज और रह गई अभी यहां पर. These are like that. So यहां पर एक resistance लगा हुआ है whose value is 3 ohm. ठीक है? So this is your question. Solve करते हैं questions को. Now in the circuit shown in figure, the maximum power transferred to the resistor R is in what? कितनी watt होगी? So पूरा क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ेगा. फर्स्ट वी हैव टू फाइंड VTH, देन वी हैव टू फाइंड द RTH, एंड देन PL इक्वल्स टू, सॉरी RL इक्वल्स टू RTH, देन PL इक्वल्स टू VTH स्क्वायर अपॉन 4RL. स्टार्ट करते हैं भाई. नाउ अगर मैं बात करूं, पहले फर्स्ट पॉइंट क्या होगा, रिमूव द लोड रेजिस्टेंस, रिमूव द लोड रेजिस्टेंस. Agree? Then the second step is what? Finding VTH. Okay. So हम जो डायग्राम है इनका इधर ड्रॉ कर रहे हैं और देखते हैं क्या आंसर निकलते हैं. So this is 5 and this is your VTH point plus minus VTH. And again we have 6 volt of, then parallel में है resistance 3 ohm, and आगे क्या है हमारे पास, आगे अगर हम बात करें तो 6 ohm का 5 ohm का resistance है,
और बेहतर ये होगा हम इसको कन्वर्ट कर लें। सबसे ज्यादा जरूरी है इन चीजों को देखना, सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन, सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन, सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन को अप्लाई कर ही लेते हैं इसमें भी, क्योंकि फायदा मिलेगा हम लोगों को। सो जस्ट 5 to 10 एंड वी हैव 10 लाइक दैट, 10 वोल्ट, ठीक है। बट ये ध्यान रखिएगा पोलैरिटी कैसी आएंगी। यहाँ जो करंट सोर्स है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में करंट दे रहा है, तो जो वोल्टेज सोर्स है इसके इक्विवेलेंट उसमें भी करंट कितनी जानी चाहिए, 10 वोल्ट, ठीक है यहाँ तक। सो लेट्स स्टार्ट द क्वेश्चन। सो बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बनेगा ये भी, ठीक है यहाँ तक। सो स्टार्ट करते हैं एंड लेट्स टेक। सो इफ यू सी दिस डायग्राम नाउ, इफ यू सी द केवीएल लाइक दैट, केवीएल लाइक दैट, ठीक है यहां तक। क्यों मैं बता कैसे रहा हूं, ये 6 वोल्ट और 3 ओम जो है पैरेलल में है, तो इस ब्रांच में जो करंट होगी वो कितनी होगी, I=V/R। सो V कितना है, 6 है, और रेजिस्टेंस कितना है, 3 ओम है, तो 2 एम्पीयर करंट जाएगी यहां से। और अगर 2 एम्पीयर करंट जाएगी तो किस डायरेक्शन से जाएगी, करंट जाएगी इट इज प्लस, सो करंट विल बी लाइक दैट, ठीक है यहां तक। आगे अगर हम बात करें सो नाउ अगर हम अप्लाई करें केवीएल इस पूरे लूप में, देन वी विल हैव 5 - 5i, एग्री, एंड देन वी विल हैव +6 volt - 5i + 10 volt = 0। फ्रॉम दिस वी हैव 15 एंड 15 में से अगर 6 जाएंगे तो इट इज 9, 15 में से अगर 6 जाएंगे 9, एंड देन वी विल हैव 5 5 10i = 0, 10i, ओके लेट्स कंफर्म, 5 18 15 15 - 6 = 9 एंड 5 5 10, ओके। सो I इज व्हाट, 9/10 एंड दैट इज 0.9 एम्पियर। Now our task is to find the what, VTH. So VTH निकालेंगे, एक बार हम लोग KVL left side में इस loop में खेल लेते हैं। So 5 - 5i - VTH = 0. So VTH equals to 5 - 5i. So 5 - 5 × 0.9. So is 5 9 = 45. So it is 5 - 4.5. So it is 0.5. Okay. So VTH is 0.5 volt. Okay. Now next part is what? Third part. So we have VTH is 0.5 volt. Okay. Volt. And in the third part we will solve the RTH. So RTH is what? Now RTH निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? आप किसी भी डायग्राम में अप्लाई कर लीजिए RTH. RTH निकल ही जाएगा. So short. And this is 5 ohm. Then it is your RTH point. This is your RTH point and then this is short. So this is short and इसके साथ ये भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि short के साथ कोई भी resistance parallel में होगा तो answer zero हो जाएगा. Now it is 5 and this is open. Okay. Now, so if you see this 3 ohm and this is 0 ohm, this is making 0 ohm resistance. So this becomes 0. क्लियर है? सो अगर मैं सर्किट को फिर से दोबारा ड्रॉ करूं ऑन द राइट हैंड साइड, देन इट बिकम्स लाइक दैट। सो सी द डायग्राम, एन ओपन वायर आर रिमूव्ड, सो इट इज 5, इट्स 5, देन इट इज ओप RTH पॉइंट एंड देन वी हैव 5 ओम, दिस इज शॉर्ट एंड दिस इज 5. So your RTH is the parallel combination of these two. So RTH becomes 2.5 ohm. Agree? Now, if you see the fourth part, then in fourth part, RLH = RTH. In question, it is R. So it is 2.5 ohm. That is R. Now, in the next part, we have the value of maximum power. So value of maximum power is what? Let's see. So we have R is what? That is RTH.
and that is 2.5 ohm. Now in the next part we will solve the PL max. So PL max is what? VTH square upon 4 RL. So VTH is how much? 0.5. So 0.5 into 0.5 upon 4, and RL is how much? 2.5. So I agree. So let's see. So we will take one, just wait. So just cancel out, and this is 100. So it is 25, say 25 cancel out, then it is 1 by 4 and it is 1 by 10. So 1 by 4 is 0.25, and 0.25 divided by that is 0.025 watt. Let's check the answer slowly, just a minute, because here we have numerical problem. So let's see this. Okay, स्टार्ट करते हैं अपनी लास्ट प्रॉब्लम विद रिस्पेक्ट टू डीसी सोर्स एंड इन दैट जनरल केस. सो डीसी सर्किट में जनरल केस की हम लास्ट प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं और फिर इसके आगे कुछ बहुत बढ़िया प्रॉब्लम देखेंगे जो कि डिफरेंट एग्जाम में पूछी गई है डीसी सर्किट में. देन इसके बाद जो हमारा केस होगा वो होगा स्पेशल केस. तो देखते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम. So the last question of the DC circuit in general case is a practical DC current source provides 20 kilowatt to a 50 ohm load and 20 kilowatt to a 200 ohm load. Okay. Then the maximum power that can drawn from it is, so first option hai hamara 22.5 kilowatt, then we have 30.3 kilowatt, next we have 40.5 kilowatt, and the last one is 45.0 kilowatt. Okay, so we have such type of option for this problem. Now a practical DC current source. So हमने अपने types of current source में ये study कर लिया था कि जो हमारे जो आइडियल सोर्सेस और प्रैक्टिकल सोर्सेस क्या होते हैं. तो मैं अगर आइडियल और प्रैक्टिकल करंट सोर्स की बात करूं, सो आइडियल करंट सोर्स जस्ट रिप्रेजेंटेड बाय करंट सोर्स एंड दैट इज रिप्रेजेंटेड बाय जस्ट आई, एंड द प्रैक्टिकल करंट सोर्स इज रिप्रेजेंटेड बाय करंट आइडियल करंट सोर्स इन पैरेलल विद ए रेजिस्टेंस. सो प्लीज इस चीज को ध्यान रखिएगा कि प्रैक्टिकल डीसी करंट सोर्स क्या होता है. सो स्टार्ट करते हैं. So a practical DC current source provide a 20 kilowatt to a 50 ohm load resistance. So last तो देखते हैं हमारा जो DC current source है वो ये है. This is IN, this is RN. So this is your practical DC current source and we are having a load resistance. ठीक है यहां तक. So, हम बात करते हैं नाउ क्वेश्चंस क्या है. क्वेश्चन क्या है कि किसी 50 ओम लोड के लिए जो है पावर कितनी ट्रांसफर हो रही है 20 किलोवाट. नाउ द फर्स्ट कंडीशन इज PL1 इक्वल्स टू IL1 इनटू RL1 बिकॉज द पावर इज I स्क्वायर R. सो PL1 इज हाउ मच 20 किलोवाट एट ए करंट ऑफ IL1 एंड हाउ मच इज द रेजिस्टेंस 50 ओम. ओके
Then we have the next data. So for 200 ohm load resistance, the maximum the power is again 20 kilowatt. Okay, so PL2 is equals to IL2 is to RL2. So we have again here 20 kilowatt and here IL2 ka square and RL2 is 200. So if we see the calculation problem, here we have only one unknown. So IL1 equals to 20 into 10 ki power 3 upon 50. So if you solve this, this is 200, then it is 100, 50, so ye ho gaya aapka 4, to ye ho gaya 400. Agar main IL1 ki baat karun to ye aa gaya 21. IL1 is 21 kyunki reference time square hai. Similarly, agar main baat karun IL2 ki, so IL2 square barabar kya hoga? 20 into 20 is 100 ko idhar likh dete hain. So it is 200. So it is 100. So 100 which is agar current dekhe to it is 10 ampere. Okay. So ye hamara yahan tak aa gaya. Ab agar main aapko yaad dilaun, agar maximum power theorem agar Norton theorem mein lagani hai ya mujhe load current nikalni hai, to load current ka jo expression hota tha, agar aapko yaad ho, IN into RN upon RN plus RL. Yehi expression padha tha hum logon ne. Dekhte hain. अब इसका यूज कैसे करते हैं ये देखते हैं. सो हमारे पास पहली करंट है 20. सो यहां पर मैं सॉल्व कर रहा हूं इसको. पहली करंट है मेरे पास 20, तो मैं फॉर्मूला यही यूज कर रहा हूं. इन केस 1 दिस इज केस 1 एंड हियर वी हैव केस 2. सो फर्स्ट करंट इज योर 20 एम्पीयर, देन योर IN इक्वल्स टू IN इनटू RN एंड नेक्स्ट वन इज RN एंड RL इज हाउ मच 50. ओके, दिस इज द इक्वेशन नंबर 1. सिमिलरली अगर मैं सेकंड करंट की बात करूं तो सेकंड करंट हमारी कितनी है 10. सो केस सेकंड में अगर बात करूंगा तो ये होगा 10 देन IN इनटू RN एंड हाउ मच इज योर RL इज 200. सो इक्वेशन नंबर सेकंड. अब अगर मैं यहां से देखूं तो प्रोडक्ट ऑफ IN RN, प्रोडक्ट ऑफ IN RN को हम लोग क्या कर लेते हैं, इक्वेट कर लेते हैं. सो IN into RN equals to 20 RN plus 50. Okay, from this also IN into RN that is equals to RN plus 200 into 10. So इसको भी equate कर लेते हैं. So equating IN and RN, इन दोनों को क्या कर लेते हैं, equate कर लेते हैं क्योंकि दोनों value बराबर है, equating this. Okay, ठीक. So अगर मैं value रखूं, देखिए 20 into RN plus 50 equals to, अगर बात की जाए तो it is 10 RN plus 200. ठीक है यहां तक. सो अगर मैं बात करूं it is 2, so it is 2 RN plus 100 that is equals to RN plus 200. ठीक है यहां तक. सो 100 इधर को जाएगा, सो 100 बचेगा. ठीक है यहां तक. सो आई होप एंड RN इधर को जाएगा तो सो आपकी RN की वैल्यू जो आ गई 100 आ गई. ठीक है यहां तक. अब इस RN की वैल्यू को हम किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर दें तो हमारी IN आ जाएगी. सो पुट इन इक्वेशन नंबर 1, पुट इन 1. ठीक है. सो अगर मैं 1 में पुट कर लेता हूं तो पहले तो मैं आंसर यहां मैं मार्क कर दूं क्योंकि गड़बड़ नहीं होनी चाहिए. RN इज व्हाट, 100. RN इज 100. ठीक है यहां तक. सो आपका RN जो आ गया है वो 100 आ गया है. ठीक है यहां तक. अब मैं बात करूं मुझे चाहिए IN. सो IN के लिए मैं इक्वेशन 1 को यूज कर रहा हूं. So it is 20 IN into RN that is 100 and 100 plus 50 that is 150. ठीक है यहाँ तक. So 0 से 0 cancel out, 5 2 जा, 5 3 जा and 2 10. So IN is 30. IN is 30. So मैं यहाँ mark कर दूँ IN की value कितनी आई है. It comes out to 30. Okay. So अब I think मुझे जो Norton सोर्स है उसकी वैल्यू पता चल गई. देन अकॉर्डिंग टू व्हाट, मैक्सिमम पावर. सो फॉर द मैक्सिमम पावर लेट्स सी व्हाट हैपेंड. सो इसको मैं इरेज कर दे रहा हूं. सो आफ्टर इरेजिंग देखते हैं क्या होता है. सो ऑप्शन हमारे थोड़े से मिट गए हैं, इसको सही कर लेते हैं. एंड इट इज 40.4. ठीक है.
सो अगर मैं बात करूं फॉर द मैक्सिमम पावर थ्योरम, अगर ये थेवेनिन मॉडल होता तो क्या होता, आर एल इज इक्वल टू आर टी एच। सिमिलरली अगर ये नॉर्टन मॉडल है तो क्या होगा, आर एल इक्वल टू आर एन। अगर हम देखें थेवेनिन थ्योरम मॉडल से देखें तो मैक्सिमम पावर की वैल्यू होती थी वी टी एच स्क्वायर अपॉन फोर आर एल, बट ये तो नॉर्टन मॉडल है तो उसके लिए फॉर्मूला लगा लेते हैं। वी टी एच की वैल्यू होती थी, वी टी एच की वैल्यू होती थी आई एन आर एन का होल स्क्वायर अपॉन फोर एंड आर एल इज आर एन। ओके सो जस्ट इट इज वन कैंसिल आउट, सो इट इज आई एन स्क्वायर इंटू आर एन अपॉन फोर। सो दिस इज द फॉर्मूला विद रिस्पेक्ट टू द थेवेनिन मॉडल एंड दिस इज द फॉर्मूला विद रिस्पेक्ट टू द नॉर्टन मॉडल। सो अब हमें चाहिए अकॉर्डिंग टू मैक्सिमम पावर थ्योरम। सो फॉर द मैक्सिमम पावर थ्योरम आर एन इज 100, सो आर एल शुड ऑल्सो बी 100। ठीक है यहां तक। सो बढ़ते हैं आगे, इस फॉर्मूले में हम लोग अपनी वैल्यू लगा देते हैं। सो आई एन इज हाउ मच, 30, सो 30 इंटू 30 दैट इज पी एल मैक्स, एंड आर एन इज हाउ मच 100 एंड इट इज डिवाइडेड बाई 4, सो जस्ट टेक दिस थिंग, सो इट इज 900 इंटू 100 डिवाइड बाई 4, सो इफ यू सी दिस इट इज 25, सो 900 इंटू 25, सो 25 9 जा 2225 एंड देर आर 20 एक्स्ट्रा। सो इफ यू सी इन द आंसर आर इन क्लो वाट, सो इफ यू पुट द पॉइंट हेयर देन वी हैव 22.5 क्लो वाट। सो अकॉर्डिंग टू दिस द आवर क्वेश्चन इज आंसर, सॉरी आंसर इज ए। सो वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन ऑन द नॉर्टन मॉडल। आई थिंक मैंने इसको पहली बार देखा है ऐसे क्वेश्चन को जो नॉर्टन मॉडल पे आते हैं, बिकॉज इन जनरल जो क्वेश्चन आ रहे हैं यहाँ पे वो आ रहे हैं थेवेनिन मॉडल पे। सो ये अच्छा क्वेश्चन है, इसको प्रैक्टिस कीजिएगा। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट केस की तरफ, डीसी केस। सॉरी हमने डीसी केस कंप्लीट कर लिया है, डीसी का नॉर्मल केस कंप्लीट कर लिया है, बट इसमें कुछ और अच्छी लेवल की मैं प्रॉब्लम एक दो आपको कराना चाह रहा हूँ, वो भी देख लीजिएगा।